हेलो गाइस, कैसे हो? चलो गाइस, मेरे पास एक छोटा सा मेमोरी कार्ड और इस मेमोरी कार्ड के अंदर छुपा हुआ है बहुत सारे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स। तो दोस्तों, इस मेमोरी कार्ड को जब भी मैं किसी कंप्यूटर में डालता हूं तो दोस्तों फॉर्मेट करने के लिए बोलता है। मुझे लगता है दोस्तों मेमोरी कार्ड ख़राब हो गया है और किसी भी मोबाइल में सपोर्ट नहीं कर रहा है। तो दोस्तों, इस मेमोरी कार्ड को आज मैं इस ब्लेड के ज़रिए रिपेयर करने वाला हूँ। तो दोस्तों, आपके पास भी अगर ऐसा खराब मेमोरी कार्ड पड़ा हुआ है तो आप भी एक ब्लेड के ज़रिए ही रिपेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस रिपेयरिंग प्रोसीजर को जानने के लिए वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। तो दोस्तों, मेरे पास ये ख़राब हुआ मेमोरी कार्ड जो अभी मैं फ़िलहाल कार्ड रीडर के अंदर डाल रहा हूँ। उसके बाद मैं मोबाइल में कनेक्ट कर रहा हूँ और कनेक्ट करने के बाद आप यहाँ पर देखो कि मेमोरी कार्ड कनेक्ट करने के बाद भी मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, कुछ ऑप्शन ही नहीं आ रहा है। मतलब मेमोरी कार्ड ख़राब है इसलिए कुछ भी नहीं आ रहा है। मतलब देखिए, आप यहाँ पे लाइट भी आ जाएगा अभी। तो दोस्तों देखिए, आप देखिए लाइट भी आ गया है बट कोई ऑप्शन नहीं आ रहा है। मेमोरी कार्ड बता भी नहीं रहा है, मेमोरी कार्ड शो नहीं कर रहा है। तो मैं लाइट तो आ रहा है बट मेमोरी कार्ड शो नहीं कर रहा है। तो इसको रिपेयर करने के लिए मेरे पास एक ब्लेड जो कि 2 रुपये में आता है। दोस्तों, अगर आपका मेमोरी कार्ड कभी ख़राब हो जाता है तो वो डायरेक्टली फॉर्मेट करने के लिए बोलता है। तो आप कुछ मत कीजिएगा, फर्स्ट आप एक ब्लेड ले आइए। उसके बाद ब्लेड ले आइए, 2 रुपये में मिलता है ब्लेड ले आइए। और मेमोरी कार्ड के जो कनेक्टर होता है उसको धीरे धीरे स्क्रैच कीजिएगा। धीरे धीरे स्क्रैच करने के बाद एकदम ध्यान से, कहीं उसका पूरा कनेक्शन ही ना टूट जाए, धीरे धीरे ध्यान से उसको धीरे धीरे स्क्रैच कीजिएगा। और धीरे धीरे स्क्रैच करने के बाद, स्क्रैच हो जाने के बाद आप थोड़ा सा अपने हाथों से ऐसे साफ कर दीजिए। मतलब जो ऊपर जो डस्ट वगैरह रहा था उसको क्लीन कर दीजिए। और उसके बाद क्लीन कर जाने के बाद आप देखिएगा, मैं 60-70% चांसेस होता है कि सभी मेमोरी कार्ड ठीक हो जाता है। अगर ठीक नहीं भी किसी एक मेमोरी कार्ड होता है जो अंदर से कनेक्शन टूट गया होता है, अंदर से मेमोरी कार्ड के अंदर से वो ठीक नहीं होता है। देखिए, अब मैं मेमोरी कार्ड लगा दिया हूँ, अभी लाइट भी आ रहा है। और आप देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमारा सिंबल भी आ गया है, इस भी सपोर्ट कर रहा है। अभी देखिए, फाइल भी खुल गया। आप स्क्रैच करने के बाद मेमोरी कार्ड का जो कनेक्टर होता है ना, उसके ऊपर एक परत जम जाता है, जिसके वजह से मेमोरी कार्ड कनेक्ट नहीं हो पाता है। और इस मेमोरी कार्ड को स्क्रैच करने के बाद वो मोबाइल में कनेक्ट हो जाता है। तो देखिए दोस्तों, इस तरफ से अपना मेमोरी कार्ड को ठीक कर सकते हैं। और ये काम नहीं आया तो गारंटी देता हूँ काम आ जाएगा। अगर काम नहीं आया तो आप एक हॉट एयर गन लेना, हॉट एयर गन से मेमोरी कार्ड को पूरी तरह से गर्म कर देना है और उसको थोड़ा ठंडा करके तुरंत ही हॉट एयर गन से करने से भी मेमोरी कार्ड ठीक हो जाता है। गाइस, आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, हो सके तो गुरुजी चैनल को सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू।